हाय एवरीवन दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। देखिए यहाँ पर ये जो स्टीरियो का बोर्ड है उसे मैंने एक साइड से मोनो बना लिया था और इसके ऊपर मेरा एक 10 इंच का सबवूफर चल रहा था। बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा था, लगभग ये 2 से 3 साल चला भी है बहुत ही अच्छे तरीके से। सेलकॉन का ये बोर्ड है और इसमें थोड़ा मैंने मॉडिफिकेशन किया था जो कि आप यहाँ पर देख रहे हो। हीट सिंक को चेंज कर दिया है और हीट सिंक को चेंज करने के बाद में यहाँ पर ये देखिए कुछ इस तरीके से इसे कटिंग करके जो इसका ट्रांजिस्टर है, ट्रांजिस्टर को पीसीबी के बाहर निकाल के हीट सिंक पे लगा दिया है। बट इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों, अभी बहुत ही अलग प्रॉब्लम आ गया था। मैं भी बहुत परेशान हो गया था इससे और ये प्रॉब्लम आपके साथ आगे चल कर ना आए, इसलिए आपको ये जो प्रॉब्लम है वो आपके साथ मैं यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ किस तरीके से मैंने इसे सॉल्व किया है। दोस्तों, आप अगर चैनल पर नए हो तो देखिए दोस्तों, मेरे यहाँ पर जो सब्सक्राइब और व्यूज़ है बहुत कम आ रहे हैं। तो मैं इतने मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाता हूँ दोस्तों, तो आपने कुछ भी नहीं करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना है दोस्तों, और वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखना है। तो चलिए दोस्तों, टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा मैं। देखिए यहाँ पर जो है, अभी आपको बता देता हूँ मैं। इसमें जो आवाज़ है दोस्तों, ये वाला जो एम्पलीफायर देख रहे हैं दोस्तों आप, इसमें एक अलग ही प्रॉब्लम बन रही थी यहाँ पर। इसमें जो साउंड जब चलता है तो साउंड यहाँ पर क्लियर नहीं आ रहा था दोस्तों, यानी कि जो रेडियो का आवाज़ कैसे आता है, खरखर खरखर खरखर, उस टाइप से यहाँ पर आवाज़ आ रहा था। वो भी आपको इसमें इसी वीडियो में मैं बता दूंगा। तो मैंने उसको किस तरीके से सॉल्व किया दोस्तों, अभी देखिए यहाँ पर जो ये आप देख रहे हैं 2 ट्रांजिस्टर का पेयर है यहाँ पर। ये आपको अच्छे से दिखाई दे रहा होगा शायद। देखिए ये देखिए 5200 और 1943 के ट्रांजिस्टर है, दोनों पेयर है, TTC 5200 और TTC 1943। तो ये देखिए ये दोनों ट्रांजिस्टर यहाँ पर बिल्कुल ओके है दोस्तों, इनमें यहाँ पर कोई भी फॉल्ट नहीं है। दोनों ट्रांजिस्टर को मैंने चेक किया, इसमें यहाँ पर दोनों ट्रांजिस्टर को बदल दिया। और जो छोटे ट्रांजिस्टर होते हैं दोस्तों, ये देखिए इस टाइप के, ये ट्रांजिस्टर को भी मैंने यहाँ पर चेक किया दोस्तों। ये जो आप देख रहे हैं ये BD के ट्रांजिस्टर है और ये 547 और 48 नंबर के ट्रांजिस्टर, 47-48 नंबर के ट्रांजिस्टर यहाँ पर देखिए। इनके नंबर भी आपको मैं बता देता हूँ। देखिए ये BD का ट्रांजिस्टर है। तो इन ट्रांजिस्टर को मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया है दोस्तों। बड़े ट्रांजिस्टर को भी चेंज कर दिया, छोटे ट्रांजिस्टर को भी चेंज कर दिया दोस्तों। बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम बना था दोस्तों। ये जो ट्रांजिस्टर है, मैंने यहाँ पर BD के जो ट्रांजिस्टर है इनको यहाँ पर मैंने मल्टीमीटर से चेक किया था, बट यहाँ पर ये ओके बता रहे थे। अभी प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, ओके बताने के बाद में मैंने ये BD का जो ट्रांजिस्टर है इसको यहाँ पर चेंज नहीं किया, और BC के जो ट्रांजिस्टर है 47-48 नंबर के 500, उनको यहाँ पर मैंने चेंज कर दिया। अभी उनको चेंज करने के बाद में भी यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है दोस्तों। बड़े ट्रांजिस्टर को भी चेंज कर दिया और जो सबसे पहले जो ट्रांजिस्टर आते हैं उनको भी यहाँ पर मैंने चेंज कर दिया, जैसे कि आपको इस PCB में बता ही देता हूँ मैं। देखिए कुछ इस टाइप से, ये देखिए और एक PCB है मेरे पास। मैं PCB के साथ कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन करते रहता हूँ। ये देखिए पहले आते हैं छोटे ट्रांजिस्टर, ये थोड़ा जो साउंड को एम्पलीफाई करते हैं, उसके बाद में इनमें चल जाता है, ये थोड़ा साउंड को एम्पलीफाई बढ़ा देते हैं और इनमें चले जाते हैं। फाइनली ये जो ट्रांजिस्टर है ये हमें फुल आउटपुट दे देते हैं 100 वाट की, साउंड को बढ़ा के हमारे सबवूफर स्पीकर के लिए चलाने के लिए। तो मैंने इनको चेंज कर दिया और इनको चेंज कर दिया। अभी मिडल वाले जो है इनको मैं चेक कर लिया, मल्टीमीटर से बिल्कुल ओके बता रहे थे, बट यहाँ पर ओके बताने के बावजूद भी नहीं चल रहा था दोस्तों। तो देखिए अभी मेरे पास यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर है, आपको यहाँ पर मल्टीमीटर को देखिए यहाँ पर अच्छे से बता देता हूँ मैं। मल्टीमीटर को आपने लगा लेना है यहाँ पर बजर की रेंज पर, आपको शायद दिखाई दे रहा होगा। देखिए मल्टीमीटर को बजर की रेंज पर लगा देना है और ये जो हमारा ट्रांजिस्टर है, अभी देखिए हमारा ट्रांजिस्टर कुछ इस तरीके से चेक करते हैं हम। फर्स्ट नंबर पिन देखिए, अब इसको चेक इस तरीके से प्रॉप को पलट लेंगे हम, तो एक साइड से बताता है ये। देखिए इसे PCB के बाहर काटने के बाद में यहाँ पर अभी इस तरीके से चेक करेंगे, नहीं बता रहा है, नहीं बता रहा है। अभी प्रॉप को बीच में रखेंगे दोस्तों, तो देखिए यहाँ पर हमें रीडिंग देखने के लिए मिल रही है। अभी ये हमारा जो ट्रांजिस्टर है PNP ट्रांजिस्टर है और इसको इधर भी बताना चाहिए, बट यहाँ पर ये इधर नहीं बता रहा है दोस्तों। देखिए यहाँ पर ये बिल्कुल भी नहीं बता रहा है, तो ये शायद ओपन हो चुका है दोस्तों, और जिसके कारण यहाँ पर ये खरखराहट सी, जैसे ही हम साउंड को थोड़ा इंक्रीज़ करते हैं तो यहाँ पर खरखराहट सी साउंड आने लगती है, यानी कि बिल्कुल बेकार सी साउंड आती है, अच्छा साउंड भी नहीं आता है। तो अभी यहाँ पर आपको मैं थोड़ा चलाकर बता देता हूँ। तो देखिए थोड़ा चलाकर बता देता हूँ, उसके बाद में हम यहाँ पर
एम्पलीफायर को मैं देखिए अभी यहाँ पर क्लियर साउंड आ गई है दोस्तों, अभी यहाँ पर क्लियर साउंड आ गई है। बट अभी इसको यहाँ पर इसमें इंस्टॉल करने के बाद में कैसी साउंड आती है आपको बताऊंगा मैं। तो चलिए फटाफट से मैं ये ट्रांजिस्टर को इसमें इंस्टॉल कर देता हूँ और आपको बता देता हूँ। तो आपके साथ अगर इस तरीके की प्रॉब्लम आती है दोस्तों, तो आपने कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले आपके आउटपुट में देखना है या डीसी तो नहीं आ रही है। अगर आउटपुट में डीसी आ रही है तो इन दोनों बड़े ट्रांजिस्टर को यहाँ पर चेक करना है, और इनमें कोई फॉल्ट आता है तो इनको यहाँ पर रिप्लेस कर देंगे आप। इनको यहाँ पर रिप्लेस करने के बाद में फिर भी आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती है, तो ये जो बीच वाले ट्रांजिस्टर तो ये बीडीए की, उनको बीडी के ट्रांजिस्टर को चेक करना है, उनमें कोई फॉल्ट आता है तो उनको भी चेक करना है। और ट्रांजिस्टर को आप बाहर निकाल कर चेक करिएगा, पीसीबी के अंदर वो कभी कभी ऑन ही दिखाते हैं क्योंकि रजिस्टर बना होता है रजिस्टर का, कैपेसिटर का, तो वो ये वैल्यू बता देते हैं। उसके बाद में आपको ये बीसी के जो ट्रांजिस्टर है उनको यहाँ पर चेक करना है। अभी ये ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे आप, सभी ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे तब आपको समझ में आएगा कौन सा ट्रांजिस्टर यहाँ पर ओपन है या फिर ब्रेक है या फिर जल चुका है। तो सभी ट्रांजिस्टर को आपने हो सकता है यहाँ पर चेक करने के बाद में आपका जो प्रॉब्लम है 100% यहाँ पर सॉल्व हो जाए दोस्तों। लेकिन मेरे साथ यहाँ पर ये ट्रांजिस्टर मेरा ओके था तो मैंने इसे चेंज नहीं किया, तो मेरे साथ ये प्रॉब्लम बनी थी। तो चलिए आपको इसके साथ अंदर ये ट्रांजिस्टर डाल के बता देता हूँ इसमें प्रॉब्लम कैसी आ रही थी। तो वेट करिएगा दोस्तों, आपके सामने ही यहाँ पर मैं इसको निकाल के डाल देता हूँ। तो देखिए अभी यहाँ पर थोड़ा वीडियो को मैं पुश कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये ट्रांजिस्टर को मैंने निकाल दिया है। देखिए अच्छे से बीडी 139 यानी 139 का ये बीडी का ट्रांजिस्टर है जो कि बोर्ड के साथ आता है ओरिजिनल। अब हम मार्केट का इसमें ये जो हमने लिया है ये बाहर का ट्रांजिस्टर है, और ये मार्केट का ट्रांजिस्टर जो है इसके अंदर आता है रेडकॉम का, ये इसके अंदर लगा देंगे। तो अभी इसको मैं थोड़ा इस टाइप से है, तो देखिए यहाँ पर इसमें इस टाइप से लगा दूंगा जैसा हमने इसमें निकाला था, और देखेंगे आवाज़ में यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आती है। तो चलिए फटाफट से इसको इसके अंदर इंस्टॉल कर देते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर ये लग चुका है। अभी आपको साउंड चलाकर बताता हूँ मैं। देखिए यहाँ पर मैंने साउंड, देखिए इस टाइप से इसमें आवाज़ आता है दोस्तों, खरखराहट सा आवाज़ आता है। तो अभी आपने क्या करना है, अगर इस तरीके की प्रॉब्लम आपके साथ आती है दोस्तों, तो आपने इन ट्रांजिस्टरों को हो सके तो पूरे ही चेंज कर दीजिएगा। आपको अगर प्रॉब्लम नहीं समझती है, अगर आपको मल्टीमीटर चलाना आता है और आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना आता है, तो आपने ये मल्टीमीटर से ये जितने भी ट्रांजिस्टर रजिस्टर सबको चेक करना है यहाँ पर। और सबको चेक करने के बाद में यहाँ पर जो भी आपको यहाँ पर फॉल्टी दिखे, जो भी ब्रेक दिखे, उसको यहाँ पर अपने चेंज कर देना है दोस्तों। तो चलिए इसमें दोबारा मैं ये ट्रांजिस्टर लगा देता हूँ। अगर आपको वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो दोस्तों, तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा, और एक प्यारा सा कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी। और साथ ही में वीडियो को लाइक करके बेल को ऑल पे प्रेस कर देना दोस्तों, ताकि मुझे एक मोटिव मिल सके और मैं आपके लिए अच्छी वीडियो बना सकूँ दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।